योग दिवस के मौके पे आज डॉक्टर प्रभुलाल सैनी बोलते हुए कहा, योग फिटनेस की ही नहीं वेलनेस की भी गारंटी देता है। ये रिपोर्ट दी है टोंक दूनी से हरिशंकर माली ने। आर्ट ऑफ लिविंग एंड अबू रोड द्वारा योग दिवस पर आयोजित वर्चुअल समारोह में मुख्य अतिथि डॉक्टर प्रभुलाल सैनी ने कहा कि योग फिटनेस की ही नहीं वेलनेस की भी गारंटी देता है। आज योग मानव जाति के लिए एक वरदान साबित हुआ है। डॉक्टर सैनी ने बताया कि पहली बार ये दिवस 21 जून 2015 को मनाया गया, जिसकी पहला भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने भाषण से की थी। 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र में 177 सदस्यों द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को मनाने के प्रस्ताव को मंजूरी मिली थी। प्रधानमंत्री मोदी के इस प्रस्ताव को 90 दिन के अंदर पूर्ण बहुमत से पारित किया गया, जो संयुक्त राष्ट्र संघ में किसी दिवस प्रस्ताव के लिए सबसे कम समय है। जिसके बाद 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित किया गया। सैनी ने बताया कि योग और ध्यान मानसिक स्वास्थ्य की समस्याओं को दूर करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है। विश्व समुदाय को भारत द्वारा दिया एक अनमोल उपहार है। योग हमारे विचारों को सकारात्मक बनाता है, हमारी सनातन परंपराओं का विभिन्न अंग रहा है। हर कोई आज तनाव मुक्त, पीड़ा मुक्त, प्रसन्नचित्त जीवन चाहता है। इन सब का एक ही मार्ग है और वह है योग। आज सारा विश्व योग से जुड़ रहा है, चाहे युवा हो, महिला हो, बच्चे हों, चाहे बुजुर्ग हों, योग सबके जीवन का हिस्सा बनता जा रहा है। आज व्यक्ति आधुनिक जीवन शैली से अनेक समस्याओं से ग्रस्त है। तनाव, अवसाद, मधुमेह, उच्च रक्तचाप जैसी अनेक बीमारियां व्यक्ति को अंदर ही अंदर मार रही हैं। इन सब का एक ही समाधान है और वह है योग। आज योग ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग और क्रिया योग के रूप में वर्गीकृत है। डॉक्टर सैनी ने बताया कि योग व्यक्तिगत चेतना को सार्वभौमिक चेतना से जोड़ता है, स्वस्थ जीवन जीने का कला सिखाता है। चिकित्सा संबंधी विभिन्न अनुसंधानों में नियमित योग के अभ्यास से अनेक शारीरिक और मानसिक लाभ बताए हैं। योग तन, मन और अध्यात्म का संगम है। जन मन को स्वस्थ बनाने के लिए विश्व के प्रत्येक नागरिक को योग करना चाहिए। आज योग दिवस पे उन्होंने सभी देशवासियों को कामनाएं दी हैं तथा सभी को स्वस्थ रहने की कामना की है। के दूनी थाना क्षेत्र के देवपुरा रानी निवासी एक नाबालिग युवती के दफनाए गए शव को देवली थाना पुलिस ने जमीन से निकलवाकर पोस्टमार्टम करवाया। पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद मृतक की मां को शव फिर से सौंप दिया। नाबालिग युवती के पिता की शिकायत के बाद देवली थाना पुलिस द्वारा कार्रवाई की गई थी। देवली थाना प्रभारी रामनारायण चौधरी ने बताया कि देवली थाना क्षेत्र के पनवाड़ा ग्राम में अपने परिजनों के साथ मजदूरी करने आई दूनी थाना क्षेत्र की देवपुरा रानी निवासी कालबेलिया समाज की एक नाबालिग युवती ने गत 17 जून को फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली थी, जिसके शव को परिजनों द्वारा परंपरा अनुसार देवपुरा रानी ग्राम में ले जाकर दफनाया गया। मृतक युवती के पिता को जानकारी मिलने के बाद उसने नाबालिग युवती के साथ कुछ अनहोनी होने के अंदेश के चलते देवली थाना पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। शिकायत के बाद देवली थाना पुलिस देवपुरा रानी पहुंची और मृतक का शव जमीन से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम करवाया और मृतका की मां के सुपुर्द कर दिया। गौरतलब है कि मृतका नाबालिग युवती के किशनगढ़ निवासी पिता ने दूसरी शादी रचा ली थी, जिसके बाद उसकी मां अपने 2 बच्चियों के साथ देवपुरा रानी रह रही थी और मजदूरी कर अपना पालन पोषण कर रही थी। देवली थाना पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। आज बीकानेर के गंगा शहर रोड पर एक निर्माणाधीन बिल्डिंग बारिश की वजह से गिर गई। गिर जाने से 3 लोगों की जान चली गई तथा 5 लोग घायल हैं। घायलों को पीबीएम हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। घायलों का इलाज तथा मृतकों को मुआवजे के लिए आम आदमी पार्टी ने मांग रखी है। सरकार इनके मृतकों को मुआवजा दे तथा घायलों का इलाज में सहायता करे। तारी दस्तकार मजदूर कल्याण संस्थान की ओर से सर सैयद अवार्ड से नवाब मनवर खान साहब को सम्मानित किया गया।
नायब सदर कमेटी दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर के वाइस प्रेसिडेंट के पद पर नियुक्त होने की खुशी में नवाब मुनव्वर खान साहब को संस्था की ओर से सम्मानित किया गया। संस्था के अध्यक्ष आजम खान ने बताया कि नवाब मुनव्वर खान साहब को इनविटेशन दिया, जो कि वह संस्था के ऑफिस पधारे और संस्था के सभी सदस्यों की ओर से माला, साफा एवं सम्मान पत्र देकर सभी सम्मानित सदस्यों की ओर से सम्मानित किया और उनका संस्था में पधारने पर आभार व्यक्त किया। सम्मानित करने में पर मौजूद रहे अध्यक्ष आजम खान, सलाहकार शकील जयपुरी, कोषाध्यक्ष चंदन लालवानी, वरिष्ठ सदस्य श्यामलाल शर्मा जी, सैयद सारिक अली, बगरू विधानसभा से वारिस अली, नौसाद भाई लोहार, माजिद खान, मीडिया प्रभारी फिरोज आलम खान आदि लोग मौजूद रहे। श्री सुखबीर सिंह जैनपुरिया सांसद ने आज सुबह सांसद निवास टोंक पर जरूरतमंदों को भोजन दिया। यह सांसद रसोई कई वर्षों से चल रही है। उसके बाद दूधिया वाल बालाजी टोंक में बालाजी के दर्शन कर महाराज जी का आशीर्वाद लिया, गायों को गुड़ खिलाया, सांसद कोष से लगे ट्यूबवेल का शुभारंभ किया, मंदिर परिसर में पौधा लगाया और परिंदे लगाए। उसके बाद निवाई विधानसभा की पलेई पंचायत में मनरेगा में कार्य कर रही महिलाओं के से रूबरू हो उनकी समस्याओं को सुना, उनको केंद्र सरकार की योजनाओं की जानकारी दी और उनके साथ भोजन किया, उनको कपड़े दिए और मिठाई खिलाई। उसके बाद वनस्थली विद्यापीठ के कुलपति प्रोफेसर आदित्य शास्त्री और उनके सुपुत्र ईशान शास्त्री का निधन होने पर आज वनस्थली विद्यापीठ पहुंचकर शोक संतप्त परिवार को सांत्वना दी। उसके बाद निवाई में शहर के प्रबुद्धजनों के साथ मीटिंग की।